अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं थोड़ा भाई अजमल शाह। तुस वेख रहे हैं अजमल टीवी हासिलपुर। तो जनाब भाई भाइयों से त्रै बकरियां लैके आए जनाब, दो बच्चा लिया और जनाब दो बीतल बच्चे लैके आए जनाब, एक नार ते एक मादी जनाब। बिल्कुल मुनासिब रेट है जनाब। भाई स्पेशल ऑफर है भाइयों से जनाब। तो वीडियो में एंड तक देखना था जिन्हें दोस्तों हाले तक अजमल टीवी सब्सक्राइब नहीं किया साढ़े चैनल सब्सक्राइब कर दियो, नाल घंटी भी दबाओ ताकि साड़ी इस तरह की हर नवी वीडियो थोड़े तक सब तो पहले पहुंचे। तो बिल्कुल मुनासिब रेट है जनाब। जानवर लैके आए भाइयों से माशाल्लाह बहुत ही VIP तो बेहतरीन मुनासिब रेट है। तो जनाब पहले नंबर ते ए बीतल पाठ चेक करो जनाब, तकरीबन 2.5 to 3 महीने की माशाल्लाह पाठ है जनाब। बीतल माशाल्लाह प्योर बीतल है माशाल्लाह बेहतरीन। ए चेक करो मेरा भाई, एक नारे एक मादी है। ए जनाब पहले मादी तुम चेक करा देती है, तो बाकी तुम एदा फेस चेक कर लो माशाल्लाह बेहतरीन फेस है। ए जनाब बच्चा है, ए बकरा जनाब। दोवें बहन भाई ने इन्हें जनाब अलहदा अलहदा पर तुम इन्होंने क्रॉस भी करा सकते हैं, यानी कि हिक्के बकरे के बच्चे ने इन्हें तो अलहदा अलहदा पे एक नार एक मादी जनाब। जोड़ा है पे तो बाकी तुम दो बच्चा लिया बकरियां चेक करा देवे जनाब। ए जनाब चेक करो माशाल्लाह मोनी बकरी है जनाब, माशाल्लाह मोनी दो बकरियां जनाब, दोवें नारे जनाब माशाल्लाह। ते क्रास है चिन्ह पे तो क्रास दी माशाल्लाह एक तो खासियत ये होंगी है कि जनाब ये बहुत जल्दी बच्चे देंदी, यानी कि जिससे दूया बकरियां जनाब यानी कि 15 महीने 2 दफ़ा वसूलियां, ये तकरीबन 13-14 महीने जनाब 2 दफ़ा बच्चे दे देंगे। बिल्कुल दोबारा क्रास होने वाली बकरियां मुँह बिल्कुल लविया जनाब। इस टाइम तकरीबन दूए सूए चे पे ए चेक करो मेरा भाई। हवाना भी माशाल्लाह चंगा, तकरीबन 2 to 2.5 लीटर जनाब ये तले इस टाइम माशाल्लाह दुध दे तले। तुम बैक साइड भी चेक करा देने ए माशाल्लाह चेक करो बेहतरीन माशाल्लाह हवाना बिल्कुल माशाल्लाह चंगे दुध दे चे। आ जनाब बकरा ये भी बकरा जनाब, तो ये भी बकरा दोवें माशाल्लाह बकरे ने तले। ते इंशाल्लाह कुर्बानी ते जिस तरह माशाल्लाह इन तले दुध दे पिया बकरी तले कुर्बानी ते माशाल्लाह बकरी की कीमत तो डबल जनाब बच्चे हो जाते हैं। बकरियां दोबारा माशाल्लाह क्रास हो जाते हैं जेड़े भाई यानी कि प्योर च नहीं क्रास च पे जेड़े क्रास बकरियां माशाल्लाह बच्चे एक तो एक्टिव बच्चे होंगे इन्होंने माशाल्लाह मोटे ताजे, बाकी माशाल्लाह सेहतमंद होंदियां ते दोबारा जल्दी क्रास हो जाती जनाब। पहले नंबर जनाब ये आ गए माशाल्लाह अच्छी क्वालिटी माशाल्लाह बकरी है ये जनाब पहले नंबर ते आ गए। बाकी तो दूसरे नंबर वाले चेक करा दे। ये जनाब माशाल्लाह आ गए दूसरे नंबर ते, ये भी माशाल्लाह दूसरे सूए च जनाब, पहले सूए नहीं है दूसरे सूए च दोवें मादियां जनाब, दोवें फीमेल इन्हें तले तो माशाल्लाह फुल कद वाली बकरियां माशाल्लाह। ये भी क्रास है प्योर च नहीं है जनाब। तो रेट जेडे अज लैके आए भाइयों से बिल्कुल स्पेशल ऑफर लैके आए जेड़ा भाई 3 बकरियां ली सी बिल्कुल मुनासिब रेट मिल जाए अजमल गोट फार्म हासिलपुर जनाब। हासिलपुर के आप रिहायशी हैं जनाब, कोई भाई आते भी तसली ना चेक करके भी जानवर लैके जा सकता है। अगर ऑनलाइन मंगवाओ पूरे पाकिस्तान में कारगो सहूलत है। मुँह जनाब 8 दांत मुकम्मल हो खलोती है दूसरे सूए च, पहले सूए नहीं है दूसरे सूए च। ये जनाब मादी है माशाल्लाह 2 to 2.5 महीने तो जनाब माशाल्लाह बच्चे तले ए भी छाड़ दियो। ए चेक करो मेरा भाई, ये आ गए जनाब दूसरे नंबर पर। ये जनाब तीसरे नंबर पे आ गई, ये भी जनाब मुकम्मल 6 दांत नहीं है जनाब 8 दांत हो खलोती। ये भी माशाल्लाह क्रास है। क्रास बकरियां दे बड़े ही फायदे हैं जेडे भाई इन्हों को रखते हैं, यानी कि जी प्योर ना ज़्यादा प्रॉफिट इन्होंने जानवर है माशाल्लाह। ये बहुत जल्दी क्रास दोबारा हो जाती हैं, यानी कि अगले बच्चे इन्होंने माशाल्लाह तैयार होंगे नवे फिर यानी कि बच्चे दे भी देंदियां। ये बिल्कुल माशाल्लाह कमेटी तरह कमेटी है माशाल्लाह, अच्छी चीज़ें पे तो मुनासिब रेट है जनाब। ये चेक करो माशाल्लाह। ये तीसरे नंबर पर जनाब ये फेस चेक करो, छोटे छोटे करना चाहिए माशाल्लाह, बहुत से करना चाहिए भाई। तो बिल्कुल माशाल्लाह अच्छी क्वालिटी के जानवर हैं। ये देखो मुँह बिल्कुल लबी जनाब 8 दांत मुकम्मल, यानी कि लबी माशाल्लाह मुँह खलोती है दूए सूए च। यदा हवाना भी माशाल्लाह चेक करो 2 to 2.5 लीटर माशाल्लाह तले दुध दे जनाब, चंगे दुध होंगे इन्होंने तले माशाल्लाह। ए चेक करो बिल्कुल मुलायम थाने जनाब माशाल्लाह। ये जनाब मादी है माशाल्लाह, तो ये भी जनाब मादी माशाल्लाह खूबसूरत सोहनिया मादियां माशाल्लाह दोवें ये तले जनाब। ए चेक करो तुम तसली ना दुध पिवा के भी चेक करा देने। बाकी जेड़ा भाई जनाब वो बीतल बच्चे ली सी जेड़े जनाब तुम बीतल बच्चे चेक कराएं जनाब 25,000 जोड़ा है पे जेड़ा बकरियां पे 32,000 दे जनाब बकरियां बच्चा समेत 32,000 दी बकरियां और 25,000 दे हो जनाब 2 बच्चे। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना है, शुक्रिया।